क्या आपकी गाड़ी के स्पीकर से भी सरसराहट, फरफराहट, हैमिंग और भी बहुत सारे वाइब्रेशन आ रहे हैं? तो दो चीजें हो सकती हैं। एक तो भाई आपका स्पीकर ढीला हो सकता है, दूसरा मेन कारण है वायरिंग। अगर आपने चीप वायरिंग यूज करी है तो वो थोड़े दिन के बाद ब्रेक हो जाएगी या चिपचिपाने लगेगी, अंदर से पपड़ी होगी, तो वायर कम होने की वजह से आउटपुट भी कम आएगा और सरसराहट, फरफराहट, धड़धड़ाहट ऐसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेंगी। आज हम ऑटमैक्स के एक प्राइम सेलर के पास में है, करोल बाग में। भैया साथ में क्या नाम है? अमरेश। अमरेश जी, जो ये फरफराहट, सरसराहट, धड़धड़ाहट की प्रॉब्लम है स्पीकर्स में, लोग 20-20, 25-25 हज़ार का ऑडियो लगा लेते हैं, तो ये जो मैं वायरिंग की बात बता रहा हूँ, इसमें आप एक ऐसी वायरिंग बताइए जो हार्ड पीवीसी, जिसका जो वायर होता है वो स्ट्रांग हो और प्रॉपर कॉपर की वायरिंग हो, ऑडियो आउटपुट अच्छा मिले। ऐसी कौन सी वायर है जो आप यूज़ करते हैं? वैसे तो नॉर्मली मार्केट अपना जो चल रहा है ये वाली चल रहा है। ये तो लोकल मार्केट की है ना? लोकल मार्केट हर शॉप में देखने को मिल जाएगा। ये एक नॉर्मल वायर है जिसमें ये प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है। आनी है। और अगर थोड़ा सा भी वाटर चला जाता है, समझो आपका स्पीकर भी डैमेज कर देती है, तो इसकी छुट्टी। अब दूसरी वायरिंग बताइए। ऑटोमैक्स तरफ से अपना प्रॉपर आ गया है 19 वायरिंग। ये वायरिंग है भाई, आप देख सकते हैं, एक ऐसी वायरिंग जो ना तो चिपचिपाती है और ना ही आपके स्पीकर को आउटपुट लेने से रोकती है। मीन्स अगर आपका स्टीरियो अच्छा और स्पीकर अच्छे हैं तो ये वायर आपको प्रॉपर आउटपुट देती है। इसकी लाइफ ज़्यादा होती है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, प्रॉपर कॉपर में आपको देखने को मिल जाती है। अगर हम बात करें आपकी गाड़ी के अंदर और भी बहुत सारे प्रोडक्ट लगवाने की, तो आप विजिट कर सकते हैं प्रो कार। और प्रो कार ऑफिशियल 01 को अगर आप फॉलो करके आएंगे तो भैया आपके जो भी स्पीकर लगेंगे उसमें विदाउट एनी कॉस्ट ये वायर लगा के देंगे, राइट? लगा के देंगे। तो आप किसी भी स्पीकर के लिए विजिट कर सकते हैं। वायरिंग आप एक ही लगाना, उसका नाम है ऑटोमैक्स।